तो गाइस टेक्नो गेमर्स ने अपनी लाइव स्ट्रीम में एक बंदे को बहुत ही तगड़ा रिप्लाई दे दिया। जी हाँ गाइस, जब भी कोई गेमर लाइव स्ट्रीम करता है तो वहाँ पर एक कमेंट बहुत ही ज्यादा कॉमन होता है कि भाई नो साउंड, मतलब कि आवाज नहीं आ रही है। तो भाई इस बात से फ्रस्ट्रेटेड होकर एक बार बीस्ट वॉइस ने तो बहुत ही ज्यादा सुना दी थी उन बंदों को जो भाई नो साउंड स्पैम करते हैं। तो भाई टेक्नो गेमर्स के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। तो उन्होंने भाई क्या कहा, चलिए वीडियो क्लिप में आप लोगों को दिखाता हूँ। बट उससे पहले अगर आप भी टेक्नो गेमर्स के सुपर वाले फैन हो तो वीडियो को एक लाइक करके कमेंट सेक्शन में बताना कि आप किसके फैन हो, टेक्नो गेमर्स के बीस्ट वॉइस के। डाउनलोड करो खिलाड़ी अड्डा और खेलो फ्री फायर मैक्स, बीजीएमआई, लूडो एंड ऐसे बहुत सारे गेम्स एंड जीतो हजारों रुपए डेली। और इसमें इंस्टेंट विड्रॉ भी है, तो इसमें आप इसलिए अपनी विनिंग प्राइस अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर सकते हो। तो लिंक कमेंट सेक्शन में जल्दी से जाके डाउनलोड करो। तो ये रही वो वीडियो क्लिप। जिनको साउंड नहीं आ रहा है अपने मोबाइल का स्पीकर में, तुम्हें एड्रेस दो, गफ्फार मार्केट है भाई, देखो हमारे यहाँ ना करोल बाग में, वहां पे जाओ, स्पीकर ठीक कर देते हो मस्त। 600-700 रुपए लेंगे, तुम्हारा ओरिजिनल एकदम ठीक स्पीकर निकालेंगे, तुम्हें लोकल स्पीकर लगा के तुम्हारी वॉल्यूम बढ़ा के दे देंगे। जाओ।